क्या हो गया ब्रो? एचआर से बात हो गई क्या? नहीं। बॉस की टेंशन? अरे नहीं यार। अप्रेजल की टेंशन? नहीं भाई नहीं। तो फिर? घर पे लॉन्ड्री पाइल का परफॉर्मेंस रिव्यू पेंडिंग है। 3 शर्ट इन प्रोविजन और एक तो स्वेट पैच से टर्मिनेट होने वाली है। मतलब लॉन्ड्री का लोड इज बिगर देन सैलरी लोड राइट नाउ। भाई चिंता नहीं करनी, अप्रेजल का सीजन हो या लॉन्ड्री का, टेंशन काफी होती है। आई नो, आई हैव द सोल्यूशन एंड दैट इज एलजी वॉशिंग मशीन। अब यार देखो, समर्स में लॉन्ड्री का लोड तो बढ़ेगा ही, बट फिकर नॉट, जस्ट बी समर रेडी विद एलजी वॉशिंग मशीन। Go out, play, sweat and leave big loads, tough germs and summer stains on LG washing machines, जिसमें है AIDD टेक्नोलॉजी जो डिटेक्ट करे फैब्रिक टाइप, वेट और दे बेटर वॉश, और स्टीम प्लस टेक्नोलॉजी करे 99.9% जर्म्स को बाय बाय, और बिगर कैपेसिटी के साथ वॉश summer laundry load in just one cycle. So bring home LG washing machine and enjoy 20% ka cashback. And guys, to explore LG washing machine range, visit www.lg.com/in.